हे गाइस, कैसे हैं आप। आज हम बनाएंगे बहुत ही यम्मी सी गोलियां, जो विंटर स्पेशल गोली बनाएंगे गाइस। ये सर्दी जुकाम खांसी बलगम सब दूर एकदम से हो जाएगी अगर आप 7 दिन इसको कोसे गर्म पानी के साथ खा लेंगे। खाली पेट खाएं, चाहे रात को सोते टाइम खाएं। और जो घुटनों की दर्द के लिए, बैक पेन, जो हमारी कमर में दर्द होती है, जो हर तरह की दर्द जो विंटर्स में हमारे होती है, वो सब दूर करेंगी। तो ये गोलियां कैसे बनाएंगे, उसके लिए ले लिए मैंने कच्ची हल्दी। ये कच्ची हल्दी आजकल गाइस आपको बहुत मार्केट में आती है, सीज़न में मिलती है। इसके हम लड्डू भी बनाकर खाते हैं। कच्ची हल्दी के नानी दादी लड्डू बनाते थे ना, वही वाली जो कच्ची हल्दी है, जो हम दूध में भी पका करके पीते हैं। इसको मैं अच्छी तरह से वॉश कर लूँगी और इसको धो करके कटिंग कर लूँगी गोल गोल। तो देखिए गाइस, ये एक जहाँ मैंने ले लिया अदरक। अदरक जो कच्चा अदरक होता है ना गाइस, वो ले लिया है। इसको भी मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लूँगी और छील लूँगी और इसको भी गोल गोल कटिंग में कर लेंगे। ये गाइस आप एक बार जो गोलियां बनाएंगे इसकी, आप महीनों आपकी ये चल जाएंगी आराम से। और जहाँ ले लिया मैंने गुड़, बिना रंग का गुड़ है गाइस, और इसको मैं कद्दूकस कर लूँगी। ये फुल ऑफ आयरन है और हमारी बलगम को एकदम से बाहर निकालेगा। छाती में जमी हुई कोई भी दर्दें हैं उसको भी दूर करेगा। तो गाइस ये इस गुड़ को मैं कद्दूकस कर लूँगी। आप इसको कद्दूकस कर लेंगे सबसे अच्छा रहेगा, क्योंकि जब हम इसको इसके साथ मेल्ट करेंगे तो बड़ी इजीली ये मिक्स हो जाएगा। डली जो होती है वो जल्दी मिक्स नहीं होती है, जिससे गुड़ जल जाएगा और वो कड़वा हो जाएगा। इसलिए देखिए, मैंने जो हल्दी कटिंग करी थी ना गाइस, इसको मैं मिक्सी जार में लूँगी। इसकी पेस्ट तैयार कर लेंगे अच्छी तरह से। 2 से 3 बार इसको हल्का 1-2 चम्मच पानी डालेंगे और ये पेस्ट बहुत ही अच्छी तैयार हो जाएगी। आप एक बार ये गोलियां बना लीजिए गाइस, आप हमेशा बनाएंगे, हर साल इसको बनाएंगे, 6 से 7 महीने आराम से ये निकल जाती हैं। इसी तरीके से मैं अदरक की भी पेस्ट तैयार कर लूँगी। मिक्सी ग्राइंडर में डाल के 1 से 2 चम्मच पानी डाल करके मैं इसको पेस्ट तैयार कर लेंगे। और अब गाइस मैंने जहाँ ले लिया एक पैन, उसके अंदर गैस बिल्कुल मेरी सिम है और इसके अंदर मैं डाल दूँगी 1 से 2 चम्मच देसी गाय का घी। आप गाय का घी या कोई भी प्योर घी ले लीजिएगा, 1 से 2 चम्मच। अब मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी अपनी अदरक वाली पेस्ट गाइस, जो हमने अभी पीसा का है। कच्चा अदरक है गाइस, ये हमारा 100 ग्राम अदरक है गाइस, 100 ग्राम हल्दी है। दोनों को सेम सेम क्वांटिटी रखी है। आप 50-50 ग्राम का ही बना सकते हैं, बट 100-100 ग्राम का बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और 250 ग्राम मेरा गुड़ है, जिसको मैंने कद्दूकस कर लिया है। अब मैं इसी के साथ अपना कद्दूकस किया हुआ गुड़ भी ऐड कर दूँगी। तो देखिएगा, जब हम ये गुड़ ऐड करेंगे तो एकदम से लगातार हम हिलाएंगे इसको, हाथ बीच में नहीं रोकेंगे, नहीं तो अगर गुड़ जल जाएगा तो आपका सारी पेस्ट ये खराब हो जाएगी और उससे कड़वापन बहुत ज़्यादा आएगा। अब क्योंकि हल्दी भी हल्की कड़वी होती है और इस जो अदरक होता है और रस होता है ना, वो भी हल्का कड़वाहट में होता है। लेकिन जब ये तीनों आपस में मिल जाएंगे और अच्छी तरह से पक जाएंगे ना, तो इसकी कड़वाहट ख़त्म हो जाएगी। बस आप इसको लगातार चलाते रहना, अगर नहीं तो गुड़ नीचे लग गया तो आपका ये सारा पेस्ट खराब हो जाएगा। और बिल्कुल सिम गैस पे पकाना गाइस, इसको धीरे धीरे ही पकेगा। टोटल इसमें आधा घंटा आपको लगेगा। बीच बीच में हम जो जो सामान ऐड करना है वो ऐड करते रहेंगे, लेकिन लगातार हिलाते भी रहेंगे। जैसे प्रेस कर देंगे, जो गुड़ की हल्की फुल्की डली होगी, जब जो हमारा कद्दूकस किया हुआ था हमने, मिक्सी में बीट करते टाइम हो जाता है ना, हल्का फुल्का कोई गांठ रह जाती है तो वो आप निकाल दीजिएगा। और जहाँ मैं ले लूँगी काली मिर्चें 15 से 20 दाने। ये भी गले की खांसी की जो खराश होती है ना गाइस, उसको दूर करता है। इसकी भी मैं पाउडर तैयार कर लूँगी। आप काली मिर्च का बाज़ार का पाउडर ना लेके घर में ही काली मिर्चें को अच्छी तरह से पीस करके अब ऐड कर दीजिए। और लगातार इसको गैस पकाना, लगातार हिलाते रहना, बस गुड़ ना नीचे लगे। जब ये पानी सूख जाएगा ना अदरक का और हल्दी का, तो देखिए गैस, जहाँ मैं डाल दूँगी काला नमक, आधा चम्मच ही डालेंगे। जो गुड़ की जो मिठास है ना, एक तो उसको बैलेंस कर देगा, आपको जब गोली खाएंगे तो एक्स्ट्रा मीठा नहीं लगेगा। और दूसरा, काला नमक भी हमारी छाती बलगम को ठीक करता है। जैसे हम काले नमक के गरारे करते हैं ना डाल करके पानी में, उसी तरीके से ये बहुत ही अच्छी तरह हमारी छाती की बलगम को साफ़ करेगा। जैसे हमें ठंड लग जाती है तो ये गोलियां बहुत ही काम आती हैं गाइस। जब ये पानी सूख जाएगा, मैं अभी आपको बता रही थी ना बीच में, अदरक का और उसका पानी सूख जाएगा, हल्दी का हमारा सिर्फ गुड़ गुड़ रह जाएगा। आपको पता चल जाएगा जैसे जैसे आप पकाएंगे, एक आपको थिकनेस सी मिल जाएगी चाशनी की।
देखिए कितना अच्छा ये हमारा पक गया है। तो मैं अब जहाँ पे डाल दूँगी 1 चुटकी मीठा सोडा। मीठा सोडा डालने से ये होगा गाइस कि इसकी एक तो क्लियरेंस आ जाएगी, दूसरा मीठा सोडा भी हमारी छाती की बलगम को पहले हमें देते थे ना बचपन में, 1 चुटकी हल्का सा डाल करके देते कि पेट के साफ़ होने से सारी बलगम हमारी निकल जाएगी। तो उसी तरीके से 1 चुटकी डालेंगे इसकी। देखिए लगातार मैं हिलाऊंगी, हल्का कलर चेंज हो गया ना, और ये गुड़ को भी साफ़ कर देगा। तो देखिए गाइस आप पूरी वीडियो वॉच कीजिएगा। अगर मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब माय चैनल एंड शेयर माय वीडियोस फैमिली एंड फ्रेंड्स। तो देखिए गाइस जहाँ मैंने देसी घी लगा दिया प्लेट में, और जैसे जी मेरी पक गई है, सूख गया है यानी पानी सारा, तो मैं इसको फैला दूंगी, इनको 2 थालियों में फैला दूंगी उल्टी साइड करके, जिससे कि जब मैं गोलियां निकाल लेंगे हम तो बहुत ही ईजी हमारी बन जाएंगी। देखिए जी ठंडी हो गई है पेस्ट। मैं अपने हाथों में देसी घी लगाऊंगी, थोड़ा थोड़ा उंगलियों में, हाथों में, और छोटी छोटी गोलियां इसको पहले रफली बना लेंगे, फिर हम इसको दोबारा से फिर दोबारा बनाएंगे। इसको पहले हम हल्का डिवाइड कर लेंगे पोर्शंस में, उसके बाद दोबारा फिर हम छोटी छोटी गोलियां जो भी साइज़ आपको चाहिए, बच्चों के अकॉर्डिंग थोड़ी छोटी बना दीजिए और बड़ों के अकॉर्डिंग बड़ी गोली बना दीजिए। आप लगातार इसको 7 दिन सवेरे शाम ले लीजिए, आपकी सारी सर्दी खांसी जुकाम दूर हो जाएगा और घुटनों की दर्द भी, कमर की दर्द भी दूर हो जाएगी। तो गाइस इसको स्टोर कैसे करेंगे, उसके लिए मैंने चीनी का बुरादा ले लिया है, या फिर आप देसी खांड आती है ना वो ले लीजिए, और छोटी छोटी गोलियों को दोबारा से उन्हीं गोलियों को उठाइए और हल्का हाथों में देसी घी लगाकर मैश कीजिए और इसको स्टोर करके रख लीजिए। आप इसको अपने बच्चों को भी दे सकते हैं हॉस्टल वगैरह में। आपको पता है काढ़ा बच्चे पीते नहीं हैं, काढ़ा ना कुछ भी खाते हैं, चाय भी मसाले वाली जल्दी नहीं पीते हैं। अगर वो गर्म पानी से, कोसे पानी से आप रोज़ 1 गोली लीजिए, इसको आपको बहुत ही पसंद आएगी। सर्दी खांसी जुकाम जकड़न घुटनों की दर्द ये सब में काम करेगी, वर्क करेगी गाइस, और एंटीबायोटिक है और हमारी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करेगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड शेयर माय वीडियो।